नमस्कार दोस्तों, मैं उदय कुमार, माँ मीना आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर डोभी गया। दोस्तों, आप ये मेडिकल देख रहे हैं, इसमें एक इम्पोर्टेंट मेडिसिन है गैस केयर, जो आप लोग देख रहे हैं, आप लोग के सामने प्रेजेंट है। ये गैस केयर, इसके माध्यम ही आप लोग जान सकते हैं कि गैस केयर पुराना से पुराना बीमारी, पुराना से पुराना गैस, भूख नहीं रखना, गैस बनाना, पाचन शक्ति कमज़ोर होना, लीवर में खराबी होना, खाना नहीं खिलाना। दोस्तों, आप एक बार गैस केयर का यूज़ कर देते हैं तो आप गैस, भूख, पाचन शक्ति मजबूत होगा, भूख लगेगा और शरीर हेल्थ हो जाएगा। खाने नहीं खिलाएगा तब हेल्थ कैसे होगा दोस्तों? इसलिए गैस के लिए डायरेक्ट इसमें लिखा हुआ है डाइजेस्टिव एंजाइम एनासिड। दोस्तों, एक बार इसका यूज कीजिए और गैस के छुटकारा पाइए। थैंक यू, वेरी गुड, नेक्स्ट डे।